हेलो गाइस, मैं सरकारी एस्पिरेंट और आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आप सब लोग की एसएससी सीजीएल 2023 मेंस की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। और जैसे कि आप देख रहे हो अपने बोर्ड का मैंने टाइपिंग आज टेस्ट दिया हुआ है और मतलब देता तो मैं रोज़ हूँ, बट आज मैं 3-4 दिन बाद रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये वीडियो। तो ये देखिएगा, मेरा जो पैराग्राफ था वो 1950 ऐसे कुछ अराउंड की डिप्रेशन का था, वो ये पैराग्राफ दिया हुआ है। और जो मैंने इनपुट लिखा है इसमें वो यहाँ पे आपको दिया हुआ होगा। और इसके बाद आप आएंगे यहाँ पे नीचे, तो नीचे आपको मेरा जो इनपुट है जो मैंने टाइप किया और जो कंपैरिजन है वो यहाँ पे दिया हुआ है। और नीचे जो मेरा है वो दिया है परसेंटेज, जैसे 294 वर्ड थे मेरे। और इसके बाद एरर जो है वो एरर जो है मेरा 0.9% है, ठीक है। और 1989 की डिप्रेशन में से 1983 करे मैंने, ठीक है। और बाकी जो गाइस मेरा जो टाइम है वो आप देख रहे होंगे 1.1 और 1 मिनट 19 सेकंड मेरा लेफ्ट रह गया था टाइम, मतलब 1 मिनट 19 सेकंड पहले मैंने कंप्लीट कर लिया था। बाकी गाइस अगर आप लोग दे रहे हैं ये वाला टैग, तो ये मतलब इसके लिए सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, तो ये परचेज वाला ऑलिव बोर्ड है। बाकी आप अगर आप जो परचेस नहीं कर पा रहे हैं वो सोनी टाइपिंग ट्यूटर से कर सकते हैं टाइप। और गाइस आप अगर किसी ने मॉक दिया है अगर वीकेंड वाला, तो आप अपना स्कोर शेयर कर सकते हैं। बाकी मैं अगर दूंगा तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ। कल मैं दूंगा तो मैं परसों वीडियो डाल दूंगा। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। ओके बाय, टेक केयर।